हेलो दोस्तों, मैं आ गया हूँ ड्यूटी में। दोस्तों, दिसंबर का महीना चल रहा है और दोस्तों मैंने तो सोचा नहीं था इतनी ज़्यादा बारिश होने वाली है। लेकिन दोस्तों 2 दिन से लगातार बारिश होने के कारण से माइंस बंद है, तो मैंने सोचा क्यों ना वीडियो बनाया जाए। इसलिए दोस्तों मैं वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, माइंस या कोई भी कार्यस्थल पर वीडियो बनाना ठीक नहीं है, लेकिन दोस्तों अभी काम बंद है इसलिए वीडियो बना रहा हूँ। और दोस्तों कोयले का खदान में अलाउ ही नहीं है। वीडियो बनाना मुश्किल तो है ही, साथ ही साथ रिस्क भी है। कोई अधिकारी देख ले तो प्रॉब्लम हो सकता है। अब भी ड्राइवर ऑपरेटर हैं तो माइंस में गाड़ी चला सकते हैं, मतलब कि काम कर सकते हैं। उसके लिए हेवी ड्राइविंग लाइसेंस की ज़रूरत होती है। दोस्तों माइंस में गाड़ी चलाने के लिए बिना हेवी लाइसेंस के लिए नहीं चला सकते। हेवी डंपर या मशीन नहीं चला सकते। दोस्तों आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अच्छा लगे तो लाइक करें और कुछ पूछने के लिए कमेंट कर सकते हैं। ये रहा दोस्तों मेरा टिपर, यानी कि इस टिपर को मैं ऑपरेट करता हूँ।